हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर फ़ोन पर बात करते समय आवाज़ नहीं आती है तो कैसे इस प्रॉब्लम को सही करेंगे। तो इसके लिए मोबाइल के सेटिंग्स में जाना है, फिर थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर ऊपर ऐप मैनेजमेंट या ऐप का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। तो जहाँ पर सभी ऐप्स रहते हैं वहाँ पर आप आ जाएंगे, इसी सेटिंग्स में आना है। और अब फिर थोड़ा नीचे आकर फ़ोन वाले ऐप को खोजना है। तो यहाँ पर है फ़ोन वाला ऐप, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर फोर्स स्टॉप का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और फोर्स स्टॉप कर देना है। इतना कर लेने के बाद यहाँ पर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर क्लियर डाटा का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके ओके कर देना है। और ऐसा करने से कोई नंबर भी आपका डिलीट नहीं होगा। फिर वापस आना है होम स्क्रीन पर। आप चाहें तो इस सेटिंग को यहाँ से भी कर सकते हैं। जो फ़ोन वाला ऐप है इस पर क्लिक करना है, कुछ सेकंड के लिए लॉन्ग प्रेस करना है तो ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आप आ जाएंगे, यहाँ से फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके फोर्स स्टॉप कर सकते हैं, मैंने अभी कर रखा है। फिर स्टोरेज यूजेज या स्टोरेज पर क्लिक करके यहाँ से क्लियर डाटा भी कर सकते हैं और यहाँ से भी आपका कोई नंबर डिलीट नहीं होगा। तो यहाँ से भी आसान है। तो इतना कर लेने के बाद अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है, या फिर आप चाहें तो रीस्टार्ट भी कर सकते हैं। फिर आप कॉल पर बात कर सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम रहेगी सही हो जाएगी। कभी कभी नेटवर्क सही नहीं रहता है तो ऐसी प्रॉब्लम आ जाती है, तो वो सब भी ठीक हो जाएगा। तो गाइस, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए। थैंक यू।